ये बुद्धा का आशीष देता हुआ हैंड, जो आपको ये सिखाता है कि आप हमेशा सही विचारों और सही उद्देश्यों से नेचर सफारी जिप लाइन के 10 रुपये 100 रुपये। इसका टिकट सर आपको अंदर अवेलेबल होगा, यहाँ पे बस क्लास का टिकट अवेलेबल। ये हुआ कि ये बारी बारी से, चूंकि ये फैमिली के साथ में है, ये बोट पर ही ग्लास ब्रिज का एक मॉडल बना दिया गया है। 5 में बुद्धा स्टैचू, 7 पर है जिप लाइन, वहाँ पिकनिक करने के लिए। आपको अंदर दिखाते हैं क्या है। टिकट काउंटर से होते हुए तो आपको ये ग्लास वॉल के लिए राइट हैंड साइड में आपको रास्ता मिलेगा, आपको यहीं से मुड़ जाना है। तो ये देखिए सर, ये भाई साहब लोग भी जो है, अच्छा सही है, अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो देखिए जैसे कोई फॉरेन में लग रहा है, फॉरेन कंट्री का जैसे लग रहा है। अच्छा, बहुत बेस्ट बनाया है। अच्छा, इंडिया में कहीं ऐसा आपने देखा है? अभी तक तो फिलहाल देखा नहीं, पहली बार देखा इस तरीके। पैसा वसूल है, एकदम वसूल है, पैसा वसूल। अच्छा, हमारे लिए, जी जी जी, अच्छा हमारे लिए बोल रहे हैं आप? हाँ जी, क्या बोल रहे हैं हमारे लिए? आपके लिए बोल, इसका चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो करें जी और जी, एक बार यहाँ पर जरूर आकर। जी थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। भाई हम आपको वीडियो में कितना दिखा सकते हैं, वीडियो में आपको वीडियो के तरीके से दिखा सकते हैं। यहाँ क्या होता है, ये स्टोर है, अगर आप कोई सामान लेके आते हैं तो शूज निकालेंगे जब आप, तो आपको ये पैर में डालने के लिए
ये सारे लोग यहाँ पे घूमे टहले। अंदर कैसा है भैया? अंदर बहुत ही अच्छे है सर, अच्छा है, अंदर अच्छा बना हुआ है? बिल्कुल अच्छे बना हुआ है। हाँ। और सब लोग को आना भी चाहिए घूमने के लिए, बहुत बेस्ट बनाया है हमने। अच्छा, इंडिया में कहीं ऐसा आपने देखा है? सर, अभी तक तो फिलहाल देखा नहीं, पहली बार देखा इस तरीके से। देखा हो। चलिए हम भी चलते हैं अंदर, जो है देखते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। जो ग्लास का ब्रिज है ना, बहुत सुंदर खूबसूरत जगह है। यहाँ पे घूमना मतलब कि बहुत अच्छा लगता है। यहाँ घूमना बनता है। हाँ, एकदम। और जो बिल्कुल। पैसा लगता है हाँ। एकदम मजे में कटता पैसा है। वसूल है, एकदम वसूल है। पैसा वसूल और है। दूसरी बात है कि हाँ। लोगों यहाँ पे आने के लिए एकदम सोचता है कि नहीं